अगर आपके फ़ोन में आवाज़ बहुत स्लो आ रही है, साउंड सुनने के टाइम या म्यूज़िक सुनने के टाइम, कॉल के टाइम आवाज़ बहुत स्लो आ रही है, तो हम उसे तेज़ कैसे करें, इस प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे करें, यहाँ पर मैं आपको बताऊँगा। वीडियो बिल्कुल ध्यान से देखते रहिए। तो कुछ स्टेप फॉलो करने हैं आपको और उसके बाद आपकी आवाज़ बढ़ जाएगी। सबसे पहले आप यहाँ पर अपने फ़ोन की सेटिंग्स में आ जाइए। अब देखिए, बहुत बार हम कुछ गलत सेटिंग्स कर लेते हैं या फिर कुछ ऐसी एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लेते हैं जिसकी वजह से हमारी जो फ़ोन की सेटिंग्स होती है वो डिफ़ॉल्ट से हट जाती है। तो हमें वापस से डिफ़ॉल्ट में लाने के लिए उसे कुछ स्टेप फॉलो करने होंगे। तो सेटिंग्स में आने के बाद यहाँ पर आप नीचे स्क्रॉल कीजिए। अब देखिए, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा यहाँ पर जनरल मैनेजमेंट, तो आपको ढूंढ लेना है अपने फ़ोन में जनरल मैनेजमेंट। ये रहा, ठीक है, इससे आपको ओपन कर लेना है। इसके बाद देखिए लास्ट में आपको रीसेट का ऑप्शन दिखता है, तो इससे आपका कोई डेटा लॉस्ट नहीं होगा। ये सिर्फ आपकी जो गलत सेटिंग्स होगी वो यहाँ से डिफ़ॉल्ट में आ जाएगी और आपका साउंड जो होगा लो होगा तो सही से वापस जैसा है वैसा हो जाएगा। तो यहाँ पर रीसेट ऑल सेटिंग्स दिख रहा होगा, इस पर आपको यहाँ से रीसेट सेटिंग्स कर देना है, ठीक है। इससे अगर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो यहाँ पर एक और मेथड है जिससे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो आप दूसरे मेथड को करने के लिए यहाँ आपको अपने प्ले स्टोर पर आ जाना है। यहाँ आपको टाइप करना है क्लियर स्पीकर। तो ये रहा क्लियर स्पीकर, इसे हमें सर्च करना है। तो ये रहा, इसे हमें ओपन कर लेना है। अब देखिए यहाँ पर इसको ओपन कर लेना है यहाँ से। तो यहाँ पर आपको अपने फ़ोन की वॉल्यूम फुल कर लेनी है और यहाँ पर क्लीन स्पीकर को स्टार्ट कर देना है और इसके बाद ये स्टार्ट होगा और आपका फ़ोन क्लियर हो जाएगा। लेकिन आपको वॉल्यूम बढ़ा देना है, याद रखना है आपको, ठीक है। तो इसे यहाँ से ऑन कर देना है। मैंने इसे अभी कट कर दिया, लेकिन आपको इसे पूरा होने देना है। इससे आपका जो फ़ोन में जो भी कचरा जमा होगा, पानी होगा, जो भी होगा वो निकल जाएगा और ये आवाज़ आपकी सही हो जाएगी। तो अगर अभी भी सही नहीं होती है प्रॉब्लम, तो हो सकता है आपके हार्डवेयर में यानी स्पीकर में कुछ प्रॉब्लम है, तो उसके लिए आपको सर्विस सेंटर जाना पड़ सकता है। लेकिन ज़्यादातर लोगों की प्रॉब्लम इस तरीके से सॉल्व हो जाती है। वीडियो पसंद आई हो तो टेक्सोर को सब्सक्राइब कर दे। कुछ पूछना है तो आप कमेंट में मुझसे पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई दे दूँगा।